हेलो, गुड मॉर्निंग टू ऑल। एक बार फिर से श्री बालाजी एजुकेशन ग्रुप के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। तो आज का थॉट ऑफ द डे है इतिहास लिखने के लिए। इतिहास लिखने के लिए कलम की नहीं हौसले की जरूरत होती है। इतिहास लिखने के लिए कलम की नहीं हौसलों की जरूरत होती है। तो आज हम टॉपिक पढ़ेंगे, एमएसएन का टॉपिक है वूफिंग कफ। वूफिंग कफ क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। वूफिंग कफ क्या होता है, ये डिजीज कैसे होती है, इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो वूफिंग कफ को हिंदी में कुकर खांसी के नाम से जानते हैं। हिंदी में कुकर खांसी के नाम से भी जानते हैं। वूफिंग कफ को हिंदी में कुकर खांसी, और एक अदर नाम है इट आल्सो नोन एज पर्टुसिस। इसको पर्टुसिस के नाम से और जानते हैं। इसको पर्टुसिस और कुकर खांसी आदि के नाम से जाना जाता है। तो वूफिंग कफ एक कम्युनिकेबल डिजीज है। कम्युनिकेबल डिजीज है जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में हो सकती है। जैसे हम पढ़ते हैं कम्युनिकेबल डिजीज, एक होती है कम्युनिकेबल डिजीज, एक होती है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज। तो कम्युनिकेबल डिजीज जो वन पर्सन से अनदर पर्सन में फैल सकती है, जो कम्युनिटी के अंदर एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल जाती है, वो कम्युनिकेबल डिजीज कहलाती है। और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज वो डिजीज होती है जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में नहीं फैलती है। जैसे जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होती है वो है जैसे बीपी की डिजीज हो गई, बी ब्लड प्रेशर यानी हाइपरटेंशन की डिजीज, या फिर कैंसर की डिजीज, या फिर डायबिटीज डिजीज। ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन में नहीं फैलती है। बट टीबी, वूफिंग कफ, ये पोलियो, डिप्थीरिया, ऐसी कुछ डिजीज है जो कम्युनिकेबल डिजीज है, वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल सकती है। तो उसी में हम पढ़ेंगे पर्टुसिस के बारे में। पर्टुसिस को हम वूफिंग कफ के नाम से जानते हैं, यानी इसे हम कुकर खांसी के नाम से भी जानते हैं। इसके बोलचाल की भाषा में हम इसे कुकर खांसी के नाम से जानते हैं। तो बोलचाल की भाषा में इसे हम कुकर खांसी के नाम से जानते हैं, पर्टुसिस के नाम से जानते हैं। तो ये इसकी एक डेफिनेशन है, सिंपल सी डेफिनेशन के बारे में पढ़ते हैं कि इसकी परिभाषा क्या है। इसकी परिभाषा क्या है, डेफिनेशन मतलब परिभाषा। ए बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ये क्या है, एक बैक्टीरियल डिजीज है। जिसे कुछ डिजीज वायरस की वजह से होती है, कुछ बैक्टीरिया की वजह से होती है, कुछ फंगस की वजह से होती है, कुछ प्रोटोजोआ की वजह से होती है। तो यह क्या है, एक बैक्टीरियल डिजीज है। ये बैक्टीरिया की वजह से होने वाली डिजीज है। तो ये डिजीज बैक्टीरियल इन्फेक्शियस डिजीज, ये बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज है। इन विच द अफेक्ट ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम, और ये किसको अफेक्ट करती है, ये अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम, श्वसन तंत्र को अफेक्ट करती है, रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। यह जीवाणु से होने वाली डिजीज है, जीवाणु के इन्फेक्शन से होने वाली डिजीज है। और यह श्वसन तंत्र ने रेस्पिरेटरी सिस्टम, लंग्स वगैरह, फेरिंक्स, लैरिंक्स, लंग्स, ट्रेकिया, इनको अफेक्ट करती है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। इट्स रिकॉग्नाइज बाय अनकंट्रोलेबल कफिंग। इसमें क्या होता है, अनकंट्रोलेबल कफ होता है, मतलब खांसी आती है जिसपे क्या होता है, कंट्रोल नहीं हो पाता। तो इसमें खांसी के ऊपर है जो कंट्रोल नहीं हो पाता है। इस रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अफेक्ट होने की वजह से जो है लगातार खांसी आती है, लगातार कफिंग होता है। तो उसे वूफिंग कफ एपिसोड भी बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं, वूफिंग कफ एपिसोड, वूफिंग कफ एपिसोड के नाम से जानते हैं। इसमें कफिंग का एक एपिसोड आता है जो लगातार उफ उफ की खांसी आती रहती है, लगातार वो खांसी आती रहती है। इन दिस a long whooping sound is heard with the patient respiration, जिसके कारण है ज्यादा खांसी आने से, वूफिंग साउंड आने से तो ज्यादा खांसी आने से उसमें क्या है, वुफ का साउंड आता है, वुफ का
खांसी आने से उसमें कैसा साउंड आने लग जाता है, वूफिंग साउंड आने लग जाता है। तो वूफिंग कफ इसीलिए इसका नाम पड़ा क्योंकि इसके अंदर वूफ का साउंड आने लग जाता है, वूफ का साउंड आने लगता है इसके अंदर पेशेंट को, ठीक है, इसके अंदर वूफिंग साउंड आने लगता है। तो ये सिंपल सी डेफिनेशन है कि यह क्या है, एक बैक्टीरियल डिजीज है, बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज है जो कि व्यक्ति के रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है जिसकी वजह से क्या होगा, अनकंट्रोलेबल क्या होगा, खांसी आएगी, लगातार कफिंग होगा, और उसमें जो कफिंग होगा तो उसे वूफिंग कफ एपिसोड कहते हैं। जो कफ लगातार खांसी आती है उसे क्या कहते हैं, वूफिंग कफ एपिसोड कहते हैं। और ये जो खांसी आती है तो उसके साथ में वूफ का साउंड आता है, वूफ का साउंड आता है, इसीलिए इसे वूफिंग कफ के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये हो गई सिंपल सी डेफिनेशन। इसके बाद में है, देखो इसमें ये है आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम, ये लंग्स वगैरह है, लंग्स है, तो उसमें ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की वजह से, ये बर्डुला पर्टुसिस बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की वजह से इस सिस्टम को अफेक्ट कर देता है, तो उसकी वजह से खांसी आने लगती है। तो ये एक डायग्राम में है बताया हुआ है कि ये क्या है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम जो मतलब यहाँ से ट्रेकिया है, लंग्स है, इसमें अगर इन्फेक्शन हो गया, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, बर्डुला पर्टुसिस का इन्फेक्शन हो गया, तो उसकी वजह से वूफिंग कफ, खांसी वगैरह स्टार्ट हो जाती है। और एक डायग्राम में देख लेते हैं कि इसमें देखो माइक्रो ड्रॉप कैरी ब्रोडेरा पर्टुसिस इज इन्फ्लाम। ब्रोडेरा पर्टुसिस जो बैक्टीरिया होते हैं, देखो ये बैक्टीरिया है, ये कौन सा बैक्टीरिया है, ब्रोडेला पर्टुसिस का बैक्टीरिया है, बैक्टीरियम ब्रोडेला पर्टुसिस। ये क्या करता है, खांसने, छींकने या फिर जो इन्फेक्टेड व्यक्ति है वो खांसता छींकता है तो वो दूसरे व्यक्ति को इन्फेक्ट कर देता है। तो ये जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, अपन जहां से सांस लेते हैं नाक के द्वारा, ये बॉडी में एंटर कर जाता है, और बॉडी में एंटर करने के बाद में ये क्या करता है, लंग्स को अफेक्ट कर देता है। तो ये धीरे धीरे इस एरिया को अफेक्ट करने लग जाएगा, और अफेक्ट करने की वजह से देखो बैक्टीरिया इन हैंड एपिथेलियम सेल ऑफ द थ्रोट, वो थ्रोट की जो एपिथेलियम सेल है उसको इन्फेक्ट कर देगा, और ब्रोंकाई वगैरह को इफेक्ट करेगा। जो एल्वोलाई है, जो निमोनिया में भी डेवलप एल्वोलाई इन द लंग्स इन्फेक्ट, और उसके अंदर क्या हो जाएगा, पेशेंट को निमोनिया वगैरह होने के चांसेस रहते हैं, और एल्वोलाई वगैरह अफेक्ट हो जाएगी। जो ये एल्वोलाई है, लंग्स की जो एल्वोलाई है, यहाँ पे डायग्राम में बताई हुई है कि लंग्स की जो ये एल्वोलाई है, लंग्स की जो ये एल्वोलाई है, ये देखो यहाँ पे, ये इसमें क्या हो जाएगा, इसमें भी ये भी इन्फेक्ट हो जाएगी, जिसकी वजह से क्या है, वूफिंग कफ के एपिसोड आने स्टार्ट हो जाएंगे। ये देखो बैक्टीरिया रिप्रोड्यूस इन माइग्रेट टुवर्ड द एपिथेलियल सेल लंग्स एंड thus प्रोड्यूस द टॉक्सिन व्हिच इज पैरालाइज एंड किल द सेल्स। ये क्या कर देती है, एपिथेलियल सेल को जो है ये बैक्टीरिया किल करने लग जाता है, जिसके कारण क्या होगा, ये लंग्स का इन्फेक्शन हो जाएगा और खांसी स्टार्ट हो जाएगी, और उसमें लगातार खांसी आती है। अब इसका रीजन पढ़ते हैं, किस कारण से ये बीमारी होती है, कारण क्या का कारण है, मेनली कारण क्या है। तो इसका जो मेन कारण है वो है हीमोफिलस पर्टुसिस। जो बैक्टीरिया है वो हीमोफिलस पर्टुसिस बैक्टीरिया है, उसका नाम है बोर्डेटेला पर्टुसिस। इसको हीमोफिला पर्टुसिस भी बोल सकते हैं और बोर्डेटेला पर्टुसिस भी बोल सकते हैं, बोर्डेटेला पर्टुसिस भी बोल सकते हैं। ये बैक्टीरिया का नाम है बोर्डेटेला पर्टुसिस। तो अगर पूछे एग्जाम में क्वेश्चन आए कि वूफिंग कफ या पर्टुसिस डिजीज किस वजह से होती है, कौन से बैक्टीरिया की वजह से होती है, तो वो क्वेश्चन ये बनेगा कि यह किससे होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये किससे होती है, तो ये बोर्डेला पर्टुसिस बैक्टीरिया से होती है। बैक्टीरिया ये जीवाणु है जिसकी वजह से ये बीमारी होती है, बोर्डेला पर्टुसिस। और ये बैक्टीरिया कैसा होता है, तो ये बैक्टीरिया ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है। ये बैक्टीरिया कैसा होता है, तो ये बैक्टीरिया ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, एनारोबिक बैक्टीरियम, ग्राम नेगेटिव एनारोबिक बैक्टीरियम। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो बोर्डेला पर्टुसिस का बैक्टीरिया होता है वो ग्राम नेगेटिव होता है या पॉजिटिव होता है, कैसा होता है, तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है, एनारोबिक बैक्टीरियम होता है। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट पढ़ते हैं हम मोड ऑफ ट्रांसमिशन। मोड ऑफ ट्रांसमिशन कैसे ये फैलता है, कैसे इसका एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में कैसे फैलता है। तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन बाय ड्रॉपलेट, तो
ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। तो ड्रॉपलेट का मतलब हो गया जब अपन खांसते हैं या छींकते तो जो अपने खांसने से या छींकने से जो मुंह से ड्रॉप निकलती है उस ड्रॉप से दूसरा व्यक्ति इन्फेक्ट हो सकता है। तो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन मेन है, इसके अंदर ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा दूसरे व्यक्ति में हो सकता है। किसके द्वारा? ड्रॉपलेट बाय इन्फेक्टेड ऑब्जेक्ट, यानी कोई इन्फेक्टेड व्यक्ति है। फोमेट एज ग्रुप अफेक्टेड, इसके अंदर जो ज्यादा अफेक्ट होते हैं वो 2 से 5 साल के बच्चे जो हैं वो ज्यादा अफेक्ट होते हैं। जो 2 साल से 5 साल तक के लेकर बच्चे होते हैं वो इस बीमारी से ज्यादा अफेक्ट होते हैं। वो बच्चे इस बीमारी से ज्यादा अफेक्ट होते हैं। 2 साल से 5 साल के बच्चे इस बीमारी से ज्यादा अफेक्ट होते हैं। दो साल से 5 साल के बच्चे ज्यादा अफेक्ट होते हैं। उसके बाद में इन केस देयर आर लेस देन 2 ईयर, और 50% जो केस है ब्रैकेट में जो बताया हुआ है कि 50% केस तो सिर्फ 2 साल से नीचे के बच्चे, 2 साल से छोटे बच्चे ही 50% केसेस है। इसके बाद में जो नेक्स्ट है तो 50% केस कौन सी आयु के होते हैं? तो वो 2 साल से कम साल वाले बच्चे होते हैं। 2 साल से कम साल वाले बच्चे होते हैं। उसके बाद में है इंट्रोबेशन पीरियड। इंट्रोबेशन पीरियड नहीं होता है, इंक्यूबेशन पीरियड होता है। ये शायद स्पेलिंग गलत लिख गई है, इंक्यूबेशन पीरियड होता है। इंक्यूबेशन पीरियड होता है यानी उद्भवन काल। इसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना है? तो इसका जो पीरियड होता है इंक्यूबेशन पीरियड 6 से 18 दिन का होता है। 6 से 18 दिन का, 6 दिन से लेके 18 दिन का होता है। तो इंक्यूबेशन पीरियड किसे कहते हैं? जब कोई पैथोजन या बैक्टीरिया बॉडी में एंटर करता है और उसके जो फर्स्ट सिम्टम नजर आते हैं, जब कोई बैक्टीरिया बॉडी में एंटर करता है और उसके जो फर्स्ट सिम्टम आते हैं, फर्स्ट सिम्टम जो नजर आते हैं उसको क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? उसे ही क्या कहते हैं? उसे कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। और वो कितना दिन का होता है? वो 6 से 18 दिन का होता है। इसके अंदर 6 से 18 दिन के अंदर इसके फर्स्ट सिम्टम नजर आने लग जाएंगे। उसके बाद में है पैथोजेनेसिस। पैथोजेनेसिस क्या है? तो पैथोजेनेसिस, दिस इन्फेक्शन स्टार्ट बाय ड्रॉपलेट्स। तो ये इन्फेक्शन कैसे होता है? ड्रॉपलेट इन्फेक्शन ये स्टार्ट कहां से होता है? ड्रॉपलेट से। मैंने बताया था ये खांसने या छींकने से स्टार्ट होता है। तो ये इन्फेक्शन कैसे स्टार्ट होगा? दिस इन्फेक्शन इज स्टार्ट फ्रॉम ड्रॉपलेट, ड्रॉपलेट के द्वारा होता है। उसके बाद में दिस अफेक्ट द एंटायर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। जो ये डिजीज है वो पूरे एंटायर रेस्पिरेटरी जो ट्रैक है, श्वसन तंत्र है, उसको क्या करती है? अफेक्ट करती है, उसे अफेक्ट करती है। तो ये नेजोफेरिंग से लेके ब्रोंकाई तक अफेक्ट करती है। तो ये नाक से, मतलब ये नाक की जो नेजल कैविटी होती है, उसके बाद में फेरिंग्स, लेरिंग्स, ट्रेकिया, लंग्स, इसको ये नेजोफेरिंग से लेके और जो लंग्स की एल्वोलाई होती है, जो मैंने डायग्राम में बताया था कि लंग्स है और उसके अंदर ये ब्रोंकाई होते हैं और ब्रोंकाई के बाद में एल्वोलाई रहते हैं। तो ये ब्रोंकाई तक अफेक्ट करती है। जो लंग्स की ब्रोंकाई है उसको वहां तक अफेक्ट करती है, मतलब पूरे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसको अफेक्ट करती है। ठीक है, पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। दिस डज नॉट अफेक्ट द एल्वोलाई, और ये एल्वोलाई को अफेक्ट नहीं करती है। सॉरी, ये क्या करती है? ब्रोंकाई तक अफेक्ट करती है लेकिन एल्वोलाई को अफेक्ट नहीं करती है। ये डिजीज है जो एल्वोलाई को अफेक्ट नहीं करती है, नॉट अफेक्ट द एल्वोलाई। तो ड्यू टू इन्फेक्शन द अमाउंट ऑफ डिस्चार्ज फ्रॉम द अफेक्टेड एरिया इज इंक्रीज। इस इन्फेक्शन के कारण जो अमाउंट है, डिस्चार्ज की अमाउंट है, वो क्या हो जाती है? इंक्रीज हो जाती है, वो ज्यादा हो जाती है। स्टिकी एक्सुडेंट्स, इसके अंदर फिर क्या होंगे? स्टिकी एक्सुडेंट्स इज एक्सेस कैन बी ब्लॉक ब्रोंक्यूल्स एंड लीड द एटेलेक्सिस। उसके कारण क्या हो गया? उसके कारण फिर
एटेलेक्सिस हो जाता है, एटेलेक्सिस की कंडीशन उत्पन्न हो जाती है। ज्यादा चिपचिपे जो सतराव होते हैं, चिपचिपे सतराव, स्टिकी एक्सीडेंट का मतलब है चिपचिपे सतराव, जो कफ वगैरह चिपचिपा सतराव सा निकलता है, जो स्टिकी निकलता है, वो एक्सेस मात्रा में वो क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है। ब्रोंकाई को क्या करेगा, वो ब्रोंकियोल्स होते हैं उन्हें ब्लॉक कर देता है, जिसके कारण एटेलेक्सिस की कंडीशन उत्पन्न हो जाती है। जिसके कारण क्या हो जाता है, जिसके कारण पेशेंट में एटेलेक्सिस की कंडीशन उत्पन्न हो जाती है। और एटेलेक्सिस किसे कहते हैं, तो एटेलेक्सिस किसे कहते हैं, ये एटेलेक्सिस किसे कहते हैं, तो ये हो गया कंप्लीट या फिर कंप्लीट या पार्शियल, पार्शियल कंप्लीट या पार्शियल कोलैप्स ऑफ लंग्स। लंग्स क्या हो जाते हैं, कोलैप्स हो जाते हैं, कोलैप्स ऑफ लंग्स। कंप्लीट रूप से लंग्स का क्या हो जाता है, कोलैप्स हो जाते हैं, उसे कहते हैं एटेलेक्सिस कहते हैं। उस चीज को क्या कहते हैं, एटेलेक्सिस कहते हैं, उसे एटेलेक्सिस कह सकते हैं। कंप्लीट रूप से हो सकता है या पार्शियल रूप से हो सकता है। उसके बाद में है, वापिस इसकी पैथोफिजियोलॉजी पढ़ते हैं एक बार। ये एंटरिंग ऑफ द बॉडी ऑफ बैक्टीरिया थ्रू द ड्रॉपलेट, ये जो बैक्टीरिया है वो ड्रॉपलेट के माध्यम से बॉडी में एंटर करता है। किसी इन्फेक्टेड व्यक्ति के खांसने छींकने की वजह से वो बॉडी में क्या करता है, एंटर करता है। और एंटर करने के बाद में क्या करता है, पोर्शन फ्रॉम द नेजोफेरिंग्स, अभी जो मैंने समझाया था कि नेजोफेरिंग से लेके ब्रोंकाई तक लंग्स को अफेक्ट कर देता है। लंग्स में नेजोफेरिंग से लेके और ब्रोंकाई तक उसे अफेक्ट कर देगा, बट नॉट एल्वेलाई इफेक्ट, और एल्वेलाई को अफेक्ट नहीं करेगा। उसके बाद में इसमें क्या, स्टिकी एक्सेसिव स्टिकी डिस्चार्ज जो है बॉडी से निकलेंगे, और ये एक्सेसिव स्टिकी डिस्चार्ज निकलने के बाद में क्या होगा, एटेलेक्सिस हो जाएगा। ये लंग्स को क्या कर देंगे, कोलैप्स कर देंगे, और अदर कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेंगे, अदर कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेंगे। लंग्स को क्या कर देगा, कोलैप्स कर देगा, जिसके कारण अदर कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेंगे। अब है क्लिनिकल सिम्टम्स, लक्षण क्या क्या होंगे, सिम्टम क्या क्या आएंगे, वुफिंग कफ के पेशेंट के अंदर क्या क्या सिम्टम आएंगे, कैसे लक्षण आ सकते हैं, उसके अंदर सिम्टम क्या क्या आ सकते हैं वो पढ़ेंगे। उसमें पहला है वुफिंग कफ पर्टुसिस डिजीज हैज ए स्लो ऑनसेट, ये स्लो ऑनसेट है, स्लो ऑनसेट। दैट क्लिनिकल सिम्टम ऑफ दिस डिजीज आर क्लासिफाइड इन 3 पार्ट्स, इसको 3 भागों में बांटा गया है कि ये स्लो ऑनसेट है, इसलिए इसे 3 भागों में बांटा गया है। सबसे पहला भाग है कैटेरल स्टेज, तो सबसे पहली स्टेज है वो है कैटेरल स्टेज। तो यह स्टेज कितने दिनों की होती है, तो ये द ड्यूरेशन ऑफ द स्टेज, मतलब ये कितने दिनों की होती है, इसकी ड्यूरेशन कितने दिनों की होती है, तो 7 से 10 दिन की होती है। ये जो फर्स्ट स्टेज है कैटेरल स्टेज, ये कितने दिनों की होती है, तो ये 10 दिनों की होती है। ये कितने दिनों की होगी, 7 से 10 दिनों की होती है। उसके अंदर जो पहला सिम्टम नजर आएगा 7 से 10 दिनों में, तो सबसे पहला है कॉमन कोल्ड। कॉमन कोल्ड मतलब जुखाम, कॉमन कोल्ड सिम्टम नजर आएगा। और नेजल रनिंग मतलब नाक से पानी बहना या नाक बहना, और रेड आई, आंखें क्या हो जाएगी, आंखें लाल हो जाएगी। उसके बाद में इंटरमीडिएट कफ, और खांसी आएगी, रह रह के खांसी आना। इंटरमीडिएट का मतलब होता है रह रह कर खांसी आना। लॉस ऑफ एपेटाइट, इसका मीन्स हो गया एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया मतलब भूख ना लगना, लॉस ऑफ एपेटाइट का मतलब है भूख ना लगना, लॉस ऑफ एपेटाइट।
का मतलब है भूख न लगना। भूख न लगना। और स्लाइड फीवर, थोड़ा बुखार देखने को मिलेगा, हल्का बुखार, हल्का बुखार देखने को मिलेगा। तो ये कुछ सिम्टम है कौन सी स्टेज में, कैटरल स्टेज के अंदर ये कुछ सिम्टम देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला कॉमन कोल्ड, जुकाम, हल्का रनिंग नोज, ऐसे कुछ सिम्टम देखने को मिल सकते हैं। रेड आई, आंखें क्या हो जाएगी, लाल हो जाएगी, रह रह के खांसी आएगी, मतलब इंटरमीडिएट कफिंग देखने को मिलेगा। लॉस ऑफ एपेटाइट, धीरे धीरे भूख कम हो जाएगी पेशेंट की। और स्लाइड फीवर, हल्का बुखार देखने को मिलेगा। ये किसके सिम्टम है, ये वूफिंग कफ के सिम्टम है। ये कैटरल स्टेज, ये हो गई सबसे पहली स्टेज कैटरल स्टेज। उसके बाद में सेकंड स्टेज है, जो सेकंड स्टेज है प्रोक्सिमल स्टेज। प्रोक्सिमल स्टेज पहली तो हो गई थी कैटरल स्टेज, अब सेकंड स्टेज है प्रोक्सिमल स्टेज। द ड्यूरेशन ऑफ दिस स्टेज इज 1 to 6 वीक। ये जो ड्यूरेशन है, इसकी जो ड्यूरेशन है वो 1 सप्ताह से लेकर 1 वीक से लेके 6 वीक तक रह सकती है, 6 वीक तक रह सकती है। तो इसकी ड्यूरेशन जो है दिनों में नहीं है, वीक्स में है। वीक में मतलब सप्ताह में, सप्ताह, ठीक है। द ड्यूरेशन ऑफ प्रोक्सिमल कफ एपिसोड इंक्रीज विथ डिजीज प्रोग्रेस। जैसे जैसे डिजीज की प्रोग्रेस बढ़ती है, इसके सिम्टम भी क्या करते हैं, बढ़ते जाते हैं। तो इसके अंदर क्या होगा, सबसे पहले क्राउनिंग इंस्पायरेशन साउंड, इसके अंदर जो सबसे पहले आएगा, जैसे जैसे प्रोक्सिमल कफ होगा और वो बढ़ता जाएगा, उसके बाद में क्राउनिंग इंस्पायरेशन साउंड। इसके अंदर क्या होता है, अंतःश्वसन, मतलब सांस खींचने पर उफ की साउंड आती है। इसके अंदर इसका मतलब हो गया, क्राउनिंग का मतलब हो गया जब सांस खींचते तब उफ की आवाज आती है, उफ उफ की आवाज आएगी उसके अंदर। उसके बाद में वोमिटिंग हो सकती है और एक्सोशन हो सकता है। वोमिटिंग जैसे सिम्टम देखने को मिलेंगे। और एक्सोशन का मतलब हो गया अत्यधिक थकान। वोमिटिंग का मतलब तो सभी को पता होगा, उल्टी होता है, और इसका मतलब होता है थकान, बहुत ज्यादा थकान होता है, या फेटिक भी बोल सकते हैं उसे, फेटिक भी बोल सकते हैं। और नेचुरल कफिंग, और नेक्स्ट सिम्टम क्या देखने को मिलेगा, नेचुरल कफिंग। नेचुरल कफिंग का मतलब हो गया रात में अधिक खांसी आना, रात के अंदर, रात्रि में, नाइट में अधिक खांसी आना। तो रात में अधिक खांसी आना, ये इसका मतलब हो गया नेचुरल कफिंग का मतलब हो गया। 40 से 50 एपिसोड डे ऑफ कफिंग, कम से कम कितने एपिसोड आएंगे, 40 से 50, एक दिन में 40 से 50 एपिसोड आएंगे खांसी के, ठीक है। 1 डे कफिंग, एक दिन के अंदर कम से कम एक दिन में 40 से 50 बार खांसी के एपिसोड आएंगे। और एक्सेसिव कफिंग ड्यूरिंग क्राइंग, जैसे ही बच्चा रोता है उसे क्या होगा, एक्सेसिव कफिंग, जैसे ही बच्चा रोता है उसे ज्यादा खांसी देखने को मिलेगी। जैसे जैसे बच्चा रोता है तब खांसी ज्यादा देखने को मिलेगी। क्राइंग मतलब रोने से ज्यादा। और फीडिंग के टाइम भी खांसी ज्यादा होगी, रोने के टाइम और फीडिंग के टाइम, फीडिंग के दौरान और रोने के दौरान ज्यादा खांसी होगी। ब्लीडिंग नोज, और नोज से ब्लीडिंग हो सकती है, नोज से ब्लीडिंग हो सकती है, नाक से ब्लीडिंग हो सकती है। सोलो आईलिड्स, जो आंखों की आईलिड्स है उसमें स्वेलिंग आ सकती है, उसमें सूजन आ सकती है, आईलिड्स में स्वेलिंग आ सकती है। आंखों की जो पलकें होती है, आंख की जो पलकें होती है उसमें, आंख की पलकों में स्वेलिंग आ सकती है, सूजन आ सकती है, मतलब सूजन, आंख की पलकों के अंदर सूजन आ सकती है। तो ये कुछ सिम्टम्स क्या होंगे, प्रोक्सिमल स्टेज के अंदर देखने को मिलेंगे। इन्फेंट पेशेंट अंडर द एज ऑफ 18 मंथ रिक्वायर्ड कंसल्ट सुपरविजन ड्यूरिंग द ट्रीटमेंट एज पर द ब्रीदिंग स्टॉप परमानेंटली ड्यूरिंग द कफिंग स्पेल।
और जो इन्फेंट होता है, जो छोटा बच्चा होता है, इन्फेंट पेशेंट होता है, जो 18 साल से कम का बच्चा है, उससे कंसल्ट सुपरविजन ड्यूरिंग द ट्रीटमेंट के अंदर, ट्रीटमेंट देने के अंदर उसे जो है निरंतर सुपरविजन में रखना चाहिए। उसे जो शिशु रोगी को उपचार के दौरान निरंतर सुपरविजन में रखना चाहिए, क्योंकि कफिंग स्पेल के दौरान श्वसन की गति स्थायी रूप से रुक सकती है। जो कफिंग स्पेल आता है उसके दौरान ब्रीदिंग जो है वो स्टॉप हो सकती है, रुक सकती है, जिसके कारण क्या है, तो ऐसे बच्चे होते हैं जो इन्फेंट होते हैं, उन्हें क्या सुपरविजन में रखना चाहिए। जो 18 साल से छोटे बच्चे हैं उन्हें सुपरविजन में रखना चाहिए, क्योंकि कफिंग एपिसोड ज्यादा आने के कारण क्या हो सकता है, वो ब्रीदिंग स्टॉप हो सकती है, तो बच्चे की डेथ भी हो सकती है। तो इसलिए इसे ज्यादा सुपरविजन रखने की जरूरत है। उसके बाद में नेक्स्ट 3 नंबर है कन्वल्सेंट स्टेज। तीसरी स्टेज है वो है कन्वल्सेंट स्टेज। तीसरी स्टेज जो है कन्वल्सेंट स्टेज, तो ये है जो स्टेज होती है, ये भी कितनी स्टेज होती है, ये 7 से 10 दिन की होती है। तो द ड्यूरेशन ऑफ दिस स्टेज इज 7 to 10 डेज। इसकी ड्यूरेशन भी कम होती है। इसमें लेस स्पुटम, इसमें जो स्पुटम था, कफ था, बलगम था, वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जो बलगम है, बलगम, स्पुटम का मतलब होता है बलगम हिंदी में, तो वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और लेस कफिंग, इसमें खांसी भी कम हो जाएगी, खांसी भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और स्लो रिकवरी, इसके अंदर धीरे धीरे रिकवरी होने लगेगी, धीरे धीरे ठीक होने लगा, स्लो रिकवरी देखने को मिलेगी, धीमे धीमे रिकवरी देखने को मिलेगी। तो ये लास्ट स्टेज के अंदर होता है। स्टेज ऑफ डिजीज, द स्टेज ऑफ वूफिंग कफ इज ऑफ अबाउट 6 वीक ड्यूरेशन एंड देयर आर 3 स्टेप। इसमें बीमारी की जो स्टेज है वो कितनी स्टेज होती है, तो अभी बताया था 3 स्टेज होती है, जैसे सिम्टम आते हैं वैसे 3 स्टेज होती है। तो फर्स्ट, द एपिसोड ऑफ वूफिंग कफ इज अबाउट 6 वीक। जो वूफिंग कफ के एपिसोड होते हैं वो कम से कम 6 वीक तक रहते हैं, 6 वीक की ड्यूरेशन यानी 6 सप्ताह तक रहते हैं। तो देयर आर 3 स्टेप, 3 स्टेप होते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले कैटरल स्टेज, तो दिस स्टेज स्टार्ट स्लोली, और ये क्या स्टेज धीरे धीरे स्टार्ट होती है, स्लोली स्टार्ट होती है, धीरे धीरे स्टार्ट होती है। इनिशियल सिम्टम आर स्नीजिंग, जो शुरू में जो सिम्टम आएंगे, छींके आना, छींकना, आंखों में टीयर आना इन द आई, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख कम लगना, ड्राई कफ, और ड्राई कफ सूखी खांसी एट नाइट के अंदर ही सूखी खांसी आती है। उसके बाद में ओनली ए फ्यू पेशेंट हैव फीवर, और कुछ ही पेशेंटों में क्या आता है, बुखार आता है, कुछ ही पेशेंटों में बुखार आता है। इन दिस स्टेज, इस स्टेज के अंदर क्या क्या सिम्टम आएंगे, स्नीजिंग, छींकना, आंखों में आंसू आना, टीयर आना, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख ना लगना, ड्राई कफ, और नाइट के अंदर ड्राई कफ रहता है ज्यादा, और ओनली फ्यू पेशेंट रहते हैं जिनके अंदर फीवर आ सकता है, कुछ ही पेशेंटों में इसमें बुखार आ सकता है। तो ये कैटरल स्टेज में देखने को मिलता है। उसके बाद में एट दिस स्टेज इट इज ए डिफिकल्ट टू आइडेंटिफाई कुकर कफ, उसे डिफिकल्ट होता है आइडेंटिफाई, पता लगाना, कुकर कफ का पता लगाना डिफिकल्ट होता है। ठीक है, कुकर खांसी जो होती है उसका पता लगाना क्या होता है, डिफिकल्ट होता है। बिकॉज ऑफ द मोस्ट सिम्टम आर सिमिलर, क्यों पता लगाना मुश्किल होता है कि मोस्ट ऑफ सिमिलर सिम्टम दोज आर ब्रोंकाइटिस और इन्फ्लुएंजा, ये 2 बीमारियां हैं। ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाई में इन्फ्लामेशन हो जाना ब्रोंकाइटिस कहलाता है, और इन्फ्लुएंजा, ऐसी बीमारियों के अंदर भी ऐसे कुकर खांसी के एपिसोड आते हैं। तो इसे यहाँ पे आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाता है, कुकर खांसी। कुकर खांसी के एपिसोड इन 2 डिजीज में भी आते हैं, तो इसको वहां पे आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाता है। बट द स्पेसिमेन टेस्ट 80 to 90% केयर आर फाउंड इन बर्टुला पर्टुसिस इज पॉजिटिव। और जब स्पेसिमेन टेस्ट करते हैं तब 80 से 90% केस किसके होते हैं, बोर्डेला पर्टुसिस यानी इसी बीमारी के होते हैं, पर्टुसिस पॉजिटिव, इसी बीमारी के
होते हैं, वो बैक्टीरिया पॉजिटिव पाया जाता है। उसके बाद में सेकंड स्टेज जो है प्रोक्सिमल स्टेज, द फ्रीक्वेंसी एंड सीवियरिटी ऑफ द कफ इंक्रीज। और इस स्टेज में जो पेशेंट की कंडीशन है वो ज़्यादा बढ़ जाती है, इसमें सीवियरिटी जो है कफिंग की वो इंक्रीज हो जाती है। जो फ्रीक्वेंसी और सीवियरिटी, इसके अंदर क्या होगा, फ्रीक्वेंसी और गंभीरता, मतलब सीवियरिटी मतलब गंभीरता और आवृत्ति, ये दोनों बढ़ जाती है इन द नेक्स्ट 10 to 15 डेज, 10 से 15 दिन, अगले 10 से 15 दिन उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। द पेशेंट हैज एपिसोड ऑफ कफ 15 से 50 टाइम इसके कफिंग एपिसोड आते हैं एक दिन के अंदर। द कफ इज फॉलो बाय द साउंड लाइक वूफ, और इसके अंदर जो कफ का जो साउंड आता है वूफ वूफ का साउंड आता है। कैसा साउंड आएगा, वूफ वूफ ऐसा साउंड आएगा। विथ डीप इनहेलेशन करने पे वूफिंग का साउंड आएगा। आफ्टर फ्यू नॉर्मल ब्रीथ आफ्टर कफिंग, और कफिंग के बाद में उसे क्या है, नॉर्मल ब्रीदिंग होगी। आफ्टर फ्यू नॉर्मल ब्रीथ, हमने कुछ नॉर्मल ब्रीदिंग के बाद में आफ्टर कफिंग, यानी कफिंग खांसी स्टार्ट हो जाएगी। ए स्ट्रॉन्ग कफिंग स्टार्ट, मतलब वापिस से खांसी स्टार्ट हो जाएगी। तो थोड़ा एक एपिसोड आता है, उसके बाद में वो नॉर्मल ब्रीदिंग करता है, फिर थोड़ी सी खांसी आती है, फिर वो एपिसोड स्टार्ट हो जाता है। और वोमिटिंग आफ्टर वूफिंग कफ, और क्या होगा, पेशेंट को उल्टी हो जाएगी। ज़्यादा खांसी आने से पेशेंट में वापस क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी। जब हॉर्सनेस आर कॉमन सिम्टम्स, और इसके अंदर पेशेंट की आवाज़ जो है हॉर्सनेस वॉइस हो वगैरह हो सकती है, आवाज़ चेंज हो सकती है। हॉर्सनेस का मतलब है यहाँ पे आवाज़ का भारी हो जाना, हॉर्सनेस वॉइस ऑफ द पेशेंट। ये कुछ साउंड है जो पेशेंट की वॉइस में सुनाई देगा। उसके बाद में लास्ट स्टेज जो है कन्वर्जन स्टेज, आफ्टर 4 वीक, 4 वीक बाद में, आफ्टर 4 वीक द पेशेंट स्टार्ट रिकवरी अगेन, और 4 वीक बाद में पेशेंट की रिकवरी स्टार्ट हो जाएगी। धीरे धीरे पेशेंट की रिकवरी स्टार्ट हो जाएगी। देयर इज ए डिक्रीज इन द नंबर इंटेंसिटी, और उसके जो नंबर और इंटेंसिटी है वो धीरे धीरे कम हो जाएगी कफ एपिसोड की। किसकी, जो खांसी आ रही थी वो एपिसोड की नंबर और वो कम हो जाएगी। सिम्टम लाइक ए वोमिटिंग सिम्टम आएगा जो है, ये भी कम हो जाएंगे। लॉस ऑफ एपेटाइट डिसअपेयर, और ये जो भूख कम लग रही थी वो डिसअपेयर हो जाएगा। अब है स्पेशल इन्वेस्टिगेशन, क्या करते हैं, डायग्नोसिस कैसे करते हैं, पेशेंट का डायग्नोसिस कैसे करते हैं, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन क्या क्या करते हैं। तो सबसे पहले टीएलसी, टोटल ल्यूकोसाइट्स काउंट। टीएलसी का मतलब होता है टोटल ल्यूकोसाइट्स काउंट, जो कि डब्ल्यूबीसी के अंदर किया जाता है। डब्ल्यूबीसी यानी सीबीसी टेस्ट करते हैं, कंप्लीट ब्लड काउंट टेस्ट, उसके अंदर सारे आ जाते हैं, एचबी, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, प्लेटलेट सब आ जाते हैं। तो उसके अंदर डब्ल्यूबीसी में भी ल्यूकोसाइट्स के काउंट देखते हैं, ल्यूकोसाइट्स के काउंट देखते हैं। वो कितने होने चाहिए, वो होने चाहिए 30,000 से 80,000, ये देखने को मिलते हैं। टीएलसी काउंट कितने हो जाते हैं, टोटल ल्यूकोसाइट्स काउंट जो है वो 30,000 से 80,000 के करीब हो जाते हैं। हाई डब्ल्यूबीसी काउंट, इसके अंदर जो डब्ल्यूबीसी काउंट है वो हाई हो जाते हैं, जैसे 30,000 से 80,000, ठीक है। तो नेजोफेरिंजियल स्वाब बैक्टीरियल प्रेजेंट पॉजिटिव। और दूसरा जो टेस्ट है, ये तो था डब्ल्यूबीसी का टेस्ट, ये तो था डब्ल्यूबीसी का टेस्ट करने पर उसे 30,000 से 80,000 देखने को मिलते हैं। लेकिन जब नेजोफेरिंजियल स्वाब टेस्ट करते हैं, ये दूसरा टेस्ट है नेजोफेरिंजियल स्वाब टेस्ट, तब कौन सा बैक्टीरिया प्रेजेंट होगा, तो बैक्टीरिया बोर्डेला पर्टुसिस बैक्टीरिया जो है वो प्रेजेंट मिलेगा, वो पॉजिटिव मिलेगा, ये पॉजिटिव मिलेगा। तो उससे पता लगा सकते हैं। उसके बाद में चेस्ट एक्सरे के द्वारा पता लगा सकते हैं। तीसरा जो है वो चेस्ट एक्सरे के द्वारा शो एज इंक्रीज इन द साइज ऑफ हाइलर ग्लैंड्स की साइज जो है इंक्रीज देखने को मिलेगी ऑफ द लंग्स में, एज वेल एटलेक्टिक चेंजेस, और कोलेप्स जैसे साउंड भी, कोलेप्स जैसे वो देखने को मिलेगा, एटलेक्टिक चेंजेस देखने को मिलेंगे। एटलेक्सिस का मतलब होता है लंग्स का कोलेप्स हो जाना। अब है आप ट्रीटमेंट क्या करोगे, ऐसे तो आप उसका करेंगे। अब ट्रीटमेंट क्या है,
ट्रीटमेंट, उपचार क्या है? ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स। ट्रीटमेंट में क्या देते हैं? ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक देते हैं। एंटीबायोटिक से इसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है। तो फॉर ट्रीटमेंट में कौन सी एंटीबायोटिक वगैरह दे सकते हैं? तो फॉर द इन्फेक्शन एंड प्रिवेंशन ऑफ द स्प्रेड इन्फेक्शन, ये क्या करती है? बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन होता है उसको कम करने के लिए क्या किया जाता है? बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए, जो इन्फेक्शन जो स्प्रेड हो रहा है उसको खत्म करने के लिए एंटीबायोटिक्स दी जाती है। तो एंटीबायोटिक में सबसे बेस्ट एंटीबायोटिक होती है इरिथ्रोमाइसिन वगैरह दे सकते हैं। तो ट्रीटमेंट ऑफ द इन्फेक्शन एंड प्रिवेंशन ऑफ स्प्रेड इन्फेक्शन, इन्फेक्शन को स्प्रेड होने से बचाने के लिए इरिथ्रोमाइसिन देनी चाहिए। कौन सी दवाई? इरिथ्रोमाइसिन देनी चाहिए। वो कैसे देते हैं? 30 mg पर kg पर डे, 30 mg पर kg पर डे। अगर जैसे 30 mg देनी है, अगर बच्चा 5 किलो का है, 5 किलो का है तो 30 × 5, 30 × 5 तो कितना हो जाएगा? 150 mg। और कितनी देनी है? पर डे देनी है, पर डे देनी है, पर डे देनी है तो 150 mg पर डे देनी है। एक दिन में 150 mg देनी है। ऐसे ही एम्पिसिलिन यानी एमोक्सिलिन, एम्पिसिलिन, पेनिसिलिन, वो कितनी देनी है? 180 mg पर kg पर डे देनी है। तो 180 mg। अगर 5 किलो का बच्चा है, 180, 5 किलो का बच्चा है, कितनी देंगे? तो देंगे 900 mg, है ना? 900 mg आएगा शायद, 900 mg के करीब आ जाएगा। तो ये देंगे। ठीक है। उसके बाद में स्मॉल फीड्स स्पेशली आफ्टर एपिसोड ऑफ वोमिटिंग एंड कफिंग। अगर स्मॉल फीड कब देना है? स्मॉल कम मात्रा में फीड देना है, स्पेशली जब वोमिटिंग वगैरह हो या खांसी हो तो स्मॉल फीडिंग देनी है, कम स्मॉल फीडिंग देनी है। ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है एडुकेट फ्लूइड इनटेक। जो फ्लूइड इनटेक है वो एडुकेट मात्रा में देना है, पर्याप्त मात्रा में देना है, पर्याप्त मात्रा में फ्लूइड देना है, लिक्विड डाइट देनी है। फ्लूइड इनटेक, जो लिक्विड डाइट है, तरल पदार्थ जो होते हैं वो देने हैं, तरल जो पदार्थ होते हैं वो देने हैं। आइसोलेशन और एक्सीलेंट नर्सिंग केयर। और पेशेंट को क्या करना है? आइसोलेशन में रखना है, पेशेंट को अलग रखना है, एकांत जगह पे रखना है, एकांत जगह पे रखना है। और एक्सीलेंट नर्सिंग केयर प्रोवाइड करनी है, उत्तम नर्सिंग देखभाल, एक्सीलेंट नर्सिंग केयर प्रोवाइड करनी है। उसके बाद में गिविंग कफ सप्रेसेंट टू ट्रीट कफिंग। कफ खांसी को रोकने के लिए कफ सप्रेसेंट दे सकते, कफ सिरप वगैरह देनी है खांसी को रोकने के लिए। ऑल दोज आर प्लेस, ये देखें। उसके बाद में प्रिवेंटिव मेजर। प्रिवेंटिव मेजर क्या है? प्रिवेंटिव मेजर्स, रोकथाम के उपाय। रोकथाम के उपाय, प्रिवेंटिव मेजर। Whooping cough is a respiratory complications that affect children up to 5 to 7 year age. Whooping cough is a respiratory complication that affect children up to 5 to 7 year. ये कितने साल के बच्चों को ज्यादा अफेक्ट करती है? 5 से 7 साल वाले बच्चों को ज्यादा अफेक्ट करती है। इट कैन बी प्रिवेंट बाय द वैक्सीनेशन, और उसे वैक्सीनेशन से रोका जा सकता है, टीकाकरण द्वारा रोका जा सकता है। तो टीकाकरण कौन सा दिया जाता है? डीपीटी का टीका लगते हैं ना, तो डीपीटी। तो डीपीटी में टी जो है वो पी जो है ये पर्टुसिस के लिए दिया जाता है। तो ये
6 वीक कब कब लगता है, 6, 10 और 14 वीक, 10 और 14 वीक ये वैक्सीनेशन दिया जाना चाहिए डीपीटी का। जो आजकल के कौन सा हो गया, पेंटा हो गया, पेंटा के अंदर कौन सा आने लग गया, पेंटा के अंदर डीपीटी के आते हैं, डिप्थीरिया, पर्टुसिस, टिटनस और हेपेटाइटिस बी और हिब, इन्फ्लुएंजा, हिमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी, ये 5 आते हैं पेंटा के अंदर। तो ये भी कब लगता है, पेंटा भी आजकल डीपीटी नहीं लगता, उसकी जगह पेंटा लगता है, तो 6, 10, 14 पे लगता है, तो उससे बच्चे को बचाया जा सकता है, ये वैक्सीनेशन देके बचाया जा सकता है। और डीपीटी की जो बूस्टर डोज आती है वो देके भी बचाया जा सकता है। बूस्टर डोज शुड बी गिवन एट द अप्रोप्रिएट टाइम। जो बूस्टर डोज दी जाती है, डीपीटी की बूस्टर डोज वगैरह दी जाती है, तो डीपीटी इसकी बूस्टर डोज दी जाती है फर्स्ट एंड सेकेंड, उसके द्वारा भी बच्चे को बचाया जा सकता है। और जो इन्फेक्टेड चाइल्ड है, अपॉइंट द इन्फेक्टेड चाइल्ड शुड बी प्रिवेंट फ्रॉम द प्लेइंग, और जो इन्फेक्टेड चाइल्ड है उसको प्लेइंग, ईटिंग, कमिंग इन द कॉन्टेक्ट विद हेल्दी चिल्ड्रन, उससे दूर रखना है। तो इन्फेक्टेड चाइल्ड को जो हेल्दी चिल्ड्रन है उससे दूर रखना है, क्योंकि उसके द्वारा दूसरे बच्चों में हो सकती है। अब है नर्सिंग मैनेजमेंट। नर्सिंग मैनेजमेंट क्या क्या ध्यान में रखना है, नर्सिंग केयर कैसे करनी है। तो सबसे पहले नर्सिंग केयर के अंदर आता है कि इन केस ऑफ एक्यूट इन्फेक्शन, जब एक्यूट इन्फेक्शन हो, कम इन्फेक्शन हो, तो कंप्लीट रेस्ट, उसे पर्याप्त मतलब पूरी तरह से रेस्ट प्रोवाइड करनी है। कंप्लीट रेस्ट शुड बी गिवन, कंप्लीट रेस्ट शुड बी गिवन। सबसे पहली जो नर्सिंग केयर है, पेशेंट को कंप्लीट रेस्ट प्रोवाइड करनी है, पर्याप्त मात्रा में रेस्ट प्रोवाइड करनी है, कंप्लीट रेस्ट प्रोवाइड करनी है। दूसरा जो पॉइंट है वो है एडवाइज द पेशेंट टू कीप ए क्लोथ ओवर हिज माउथ ड्यूरिंग कफिंग। जब पेशेंट खांसी करता है, जब पेशेंट खांसी करे, खांसी के दौरान मुंह पर कपड़ा रखना चाहिए। खांसी के दौरान मुंह पर कपड़ा रखना चाहिए, खांसी के दौरान मुंह पर कपड़ा रखना चाहिए। तो एडवाइज द पेशेंट टू कीप ए क्लॉथ ओवर हिज माउथ ड्यूरिंग कफ, खांसी के दौरान मुंह पर कपड़ा रखना चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट है एंटीबायोटिक, एंटीस्पाज्मोटिक, एंटीपायरेटिक शुड बी गिवन टू द पेशेंट एज पर इंस्ट्रक्शंस। तो कौन सी देनी है, एंटीबायोटिक देनी है फीवर्स वाली, बुखार वाली, और कौन सी देनी है, एंटीस्पाज्मोटिक देनी है और एंटीपायरेटिक्स देनी है, एंटीपायरेटिक देनी है। बी गिवन टू द पेशेंट एज पर इंस्ट्रक्शन, एज पर इंस्ट्रक्शंस ये मेडिसिन प्रोवाइड करनी है। एंटीबायोटिक्स, एंटीस्पाज्मोटिक, एंटीपायरेटिक शुड बी गिवन एज पर पेशेंट इंस्ट्रक्शन। द पेशेंट जो डॉक्टर ने एडवाइस की है तो वो एंटीबायोटिक्स और एंटीस्पाज्मोटिक दवाई देनी है, और एंटीपायरेटिक जो फीवर को कम करती है। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के खिलाफ दी जाती है, एंटीस्पाज्मोटिक स्पाज्म जो होते हैं उनको कम करती है, और एंटीपायरेटिक जो बुखार को कम करती है, फीवर को कम करती है। ऐसी दवाइयाँ दी जानी चाहिए, ऐसी दवाइयाँ दी जानी चाहिए। शुड बी गिवन टू द पेशेंट एज पर इंस्ट्रक्शन, जो डॉक्टर का ऑर्डर है उसके अकॉर्डिंग ऐसी दवाइयाँ दी जानी चाहिए। ठीक है। नेक्स्ट है द पेशेंट शुड बी कीप इन ए क्लीन एयर कंडीशनर रूम। जो पेशेंट को जो स्वच्छ वातावरण के कमरे, मतलब जो क्लीन एयर कंडीशनर रूम होता है जहाँ पे वातावरण वगैरह अच्छा हो, वातावरण अच्छा हो, वहाँ पे पेशेंट को रखना चाहिए। वेंटिलेटेड रूम होना चाहिए, अच्छे से वहाँ का वेंटिलेशन अच्छा होना चाहिए और साफ सुथरा रूम होना चाहिए। माइल्ड टू बी मेंटेन न्यूट्रिशनल स्टेटस ऑफ द पेशेंट गिवन न्यूट्रिशियस इजीली डाइजेबल फूड, और ऐसी डाइट पेशेंट को देनी चाहिए जो पेशेंट को इजीली डाइजेस्ट हो जाए। ऐसे फूड पेशेंट को प्रोवाइड करने चाहिए, ऐसा खाना देना चाहिए जो पेशेंट को इजीली क्या हो जाए, डाइजेस्ट हो जाए। ऐसी न्यूट्रिशनल डाइट देनी चाहिए जो पेशेंट को इजीली डाइजेस्ट हो जाए। ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है बिकॉज ऑफ कफ
इज इंड्यूस्ड बाय सॉलिड फूड सो इट शुड बी अवॉइडेड। और क्या है, पेशेंट को खांसी आ सकती है सॉलिड फूड के कारण, है ना। सॉलिड फूड खांसी को क्या करता है, प्रेरित करता है। जो सॉलिड फूड होते हैं उससे ज़्यादा खांसी आएगी, इसीलिए इस फूड को अवॉइड करना चाहिए। और लिक्विड फूड और अच्छे से जो डाइजेस्टेबल फूड है, सॉफ्ट फूड है, वो देने चाहिए। सॉलिड फूड को कम देना चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट है, इन केस ऑफ डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, अगर पेशेंट को सांस लेने में कठिनाई हो रही है, ब्रीदिंग लेने में कठिनाई हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है, तो ब्रीदिंग, तो थेरेपी शुड बी स्टार्टेड इमीडिएटली। तो थेरेपी, यहाँ पे कौन सी थेरेपी, O2 थेरेपी, O2 ऑक्सीजन थेरेपी शुड बी स्टार्ट इमीडिएटली। तो यहाँ पे जो सेंटेंस है वो ऐसे बनेगा, इन केस ऑफ डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, अगर सांस लेने में कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो O2 थेरेपी शुड बी स्टार्टेड इमीडिएटली। तो O2 थेरेपी जो है, ऑक्सीजन थेरेपी है, वो जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर देनी चाहिए। पेशेंट को ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो रही है, पेशेंट का ऑक्सीजन का लेवल अगर कम हो रहा है तो O2 थेरेपी स्टार्ट कर देनी चाहिए। रेगुलर रिकॉर्डिंग ऑफ वाइटल साइंस ऑफ द पेशेंट शुड बी डन। जो पेशेंट के जो वाइटल साइन है उसका रेगुलर रिकॉर्ड होना चाहिए, वो लगातार रिकॉर्ड होना चाहिए। वाइटल साइंस क्या होते हैं, पेशेंट के वाइटल साइंस होते हैं TPR एंड BP। काफी बार बता चुका हूँ, टेम्परेचर, पल्स, रेस्पिरेशन एंड BP, इसका लगातार क्या होना चाहिए, रिकॉर्ड वगैरह होना चाहिए। पेशेंट के वाइटल साइंस का रिकॉर्ड होना चाहिए। तो ये आज की क्लास है वूफिंग कफ के बारे में, कि वूफिंग कफ क्या होता है, वूफिंग कफ कैसे होता है, इसके बारे में हमने पढ़ा। एक बार एक छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं वापस से, जल्दी जल्दी इस डिजीज के बारे में वापस से रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले वूफिंग कफ को क्या नाम से जानते हैं, एक तो वूफिंग कफ का नाम होता है पर्टुसिस। क्या होता है, पर्टुसिस नाम होता है। हिंदी में कुकर खांसी के नाम से जानते हैं। वूफिंग कफ, वूफिंग वाली खांसी भी बोल सकते हैं। और कुछ जो है मारवाड़ी में कुत्ता खांसी भी बोलते हैं, वो भी बोल सकते हैं, लेकिन ये कुकर खांसी हिंदी में बोलते हैं। तो ये जो है बैक्टीरिया से होने वाला डिजीज है। ये बर्डुला पर्टुसिस जो बैक्टीरिया है उसकी वजह से होती है। इसका जो एजेंट है वो बर्डुला पर्टुसिस है। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट कर देती है। धीरे धीरे रेस्पिरेटरी सिस्टम अफेक्ट होने के बाद में क्या होता है, खांसी है वो कैसे आ जाएगी, वूफ वाली खांसी स्टार्ट हो जाएगी, वूफिंग साउंड आएगा खांसने पे। तो ये पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम मैंने बताया था। जो बैक्टीरिया होता है, वो जो बैक्टीरिया होता है, इसका जो बैक्टीरिया है एजेंट है, इसका जो एजेंट है बैक्टीरिया, जो एजेंट है, एजेंट यानी कारक, जो बैक्टीरिया है वो है बोर्डेटेला पर्टुसिस। बोर्डेटेला पर्टुसिस, इसका जो बैक्टीरिया है उसका नाम है बोर्डेटेला पर्टुसिस। बोर्डेटेला पर्टुसिस इस बैक्टीरिया का नाम है। इसकी वजह से ये डिजीज होती है जो यहाँ पे बताया था अपन ने। अच्छा, यहाँ पे बताया था, इसको हीमोफिलस पर्टुसिस भी बोल सकते हैं। बोर्डेटेला पर्टुसिस बैक्टीरिया है, उसकी वजह से हो सकती है। तो ये फैलती कैसे है, लोगों में फैलती कैसे, ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकती है, खांसने छींकने के द्वारा फैल सकती है। ये मोस्टली 2 से 5 साल वाले बच्चों में ज्यादातर देखने को मिलता है। जो 2 से 5 साल के बच्चे होते हैं उनमें ये ज्यादा देखने को मिलता है। लेकिन उनमें भी ये 2 साल से छोटे वाले बच्चों में 50% जो केस है वो 2 साल से जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें ज्यादा देखने को मिलता है। उसके बाद में इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है वो 6 से 18 दिन का होता है। उसके बाद में इसकी पैथोफिजियोलॉजी जो है ये बॉडी में कैसे एंटर करता है, बाय ड्रॉपलेट के द्वारा बॉडी में एंटर करता है। और ये नेजोफेरिंग से लेकर किसको, ब्रोंकाई तक ये लंग्स को अफेक्ट कर देता है, लेकिन ये एल्वेओलाई को अफेक्ट नहीं करता है। उसके कारण एक्सेसिव स्टिकी डिस्चार्ज जो है, चिपचिपा डिस्चार्ज क्या होगा, वो बहुत मात्रा में लिखेगा, जिसके कारण क्या होगा, लंग्स क्या हो जाएंगे, कोलैप्स हो जाएंगे। एटेलेक्सिस का मतलब है लंग्स क्या होने लग जाएंगे, कोलैप्स होने लग जाएंगे। और कोलैप्स होने की वजह से क्या हो गया, अदर कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेंगे। अदर कॉम्प्लिकेशन, लंग्स की अदर कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेंगे।
उसके बाद में इसमें सिम्टम 3 कैटेगरी में मैंने बताया था, कैटरल स्टेज होती है, और कैटरल स्टेज में जो है कॉमन कोल्ड, रनिंग नोज, रेड आइज वगैरह सिम्टम देखने को मिलते हैं, स्लाइटली फीवर, लॉस ऑफ एपेटाइट, ये कुछ सिम्टम देखने को मिलते हैं। प्रोक्सिमल स्टेज ये 1 से 6 वीक की होती है, ये ज्यादा सीवियर स्टेज होती है, ये जो स्टेज है वो ज्यादा डेंजर है। ये कितने वीक की होती है? 1 से 6 वीक की होती है। इसके अंदर क्या होगा, वॉमिटिंग वगैरह ज्यादा देखने को मिलेगी, इसमें कफिंग साउंड ज्यादा देखने को मिलते हैं। इसमें 40 से 50 एपिसोड, एक दिन में 40 से 50 एपिसोड आते हैं खांसी के, ठीक है। एक्सेसिव कफिंग ड्यूरिंग क्राइंग, रोने पे और फीडिंग करने पे भी ज्यादा खांसी आती है। नोज से ब्लीडिंग हो सकती है, आईलिड वगैरह में स्वेलिंग आ सकती है, ये कुछ सिम्टम्स आएंगे। उसके बाद में कन्वर्जेंट है, जो लास्ट की स्टेज होती है, ये रिकवरी वाली स्टेज बोल सकते हैं इसे, ये 7 से 10 दिन की होती है। इसमें स्पुटम जो है वो कम हो जाता है, धीरे धीरे बलगम जगह वो है वो कम हो जाता है, और खांसी भी धीरे धीरे कम हो जाती है, और स्लो रिकवरी स्टार्ट हो जाती है। तो ये स्टेज थी जिसके अंदर मैंने बताया था, ये 3 स्टेज है, इसमें धीरे धीरे पेशेंट ठीक हो जाता है। उसके बाद में डायग्नोसिस कैसे करते हो, तो पता लगाने के लिए WBC काउंट्स बढ़े हुए मिलेंगे, और जब जो स्वाब टेस्ट करेंगे, स्वाब टेस्ट कैसे करते हैं, जो एक स्वाब टेस्ट के लिए नाक में से या माउथ में से एक स्वाब टेस्ट करते हैं, उसमें वो बैक्टीरिया का उसका पता लगाते हैं कि ये बैक्टीरिया बर्डुलर पेटिस से अगर प्रेजेंट रहता है तो वो इसकी वजह से हो रहा है। और एक्सरे के द्वारा भी हम पता लगा सकते हैं, एक्सरे के द्वारा भी हम पता लगा सकते हैं। ट्रीटमेंट के अंदर कौन सी देते हैं, एंटीबायोटिक देते हैं, इरिथ्रोमाइसिन देते हैं, 30 mg पर डे, 30 mg पर kg पर डे देते हैं, और एम्पिसिलिन जो है एंटीबायोटिक वो 180 mg पर kg पर डे देते हैं, ठीक है। और जो फीडिंग वगैरह है वो स्मॉल अमाउंट्स में देनी चाहिए, और इनटेक जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा देना चाहिए, पर्याप्त इनटेक देना चाहिए। पेशेंट को आइसोलेशन में रखना चाहिए, और अच्छी उसकी जो उत्तम एक्सीलेंट नर्सिंग केयर करनी चाहिए। और कब सप्रेसेंट वगैरह दे सकते हो खांसी को कम करने के लिए, ये भी दे सकते हो। और जो रोकथाम के लिए, प्रिवेंशन के लिए क्या करना चाहिए, टीकाकरण, वैक्सीनेशन प्रॉपर होना चाहिए। जो पेंटा की वैक्सीन लगती है 6 वीक पे, 10 वीक पे और 14 वीक पे, फिर उसकी बूस्टर डोज लगती है जो 15 से 20 पे फर्स्ट बूस्टर डोज लगती है मंथ पे, और फिर वो जो 5 साल में DT की वैक्सीन लगती है, ये फर्स्ट जो बूस्टर डोज वगैरह है वो प्रॉपर वैक्सीनेशन होना चाहिए, जिसकी वजह से ये बीमारी होने का कम चांसेस रहेंगे। नर्सिंग केयर में अच्छे से उसकी नर्सिंग केयर करनी है, प्रॉपर रेस्ट करवानी है, पेशेंट को कंप्लीट रेस्ट करवानी है। उसके बाद में पेशेंट को क्या एडवाइस देनी है कि उसकी जो क्लॉथ, उसके जो खांसी करता है, अगर पेशेंट खांसी करता है तो उस मुंह पे क्या रुमाल वगैरह रखनी चाहिए, और एंटीबायोटिक, एंटीस्पाज्मोटिक, एंटीपायरेटिक में दे सकते हैं। उसको जो इन्वायरमेंट है वो अच्छा प्रोवाइड करना चाहिए, ठीक है। और न्यूट्रिशनल डाइट है वो ऐसी डाइट देनी चाहिए जो इजी से डाइजेस्टेबल हो जाए, डाइजेस्ट आसानी से हो जाए, ऐसी डाइट देनी चाहिए। और पेशेंट के जो अगर ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो रही है तो पेशेंट को ऑक्सीजन वगैरह स्टार्ट कर देनी चाहिए, और पेशेंट के वाइटल साइंस है वो लगातार चेक करते रहना चाहिए। तो थैंक यू सो मच। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। थैंक यू सो मच।